कुकिंग के लिए हमें यहाँ पे जगह मिल गई। गाड़ी की लाइट की जरूरत है। ये पॉइंट है हमारा। अस्सलाम वालेकुम, हाय गाइस। ये हमें जगह मिल गई है। मैं तो नहीं वो खान ये उठा ले। सामान निकाल, सामान बाद में निकालते रहे जब जरूरत होगा। हेलो बिग बॉस, बिग बॉस।